माय फ्रेंड्स, एवर वंडर हिकअप्स यानी हिचकी आखिर होती क्यों है? चलो साइंस के साथ समझते हैं। हिकअप स्टार्ट होती है एक इम्पॉर्टेंट मसल से, डायाफ्राम। ये डोम शेप मसल्स हमारे लंग्स के नीचे होता है और ब्रीथिंग कंट्रोल करता है। जब डायाफ्राम सडनली और इनवॉलेंट्रली कंट्रैक्ट करता है तो लंग्स एक शार्प ब्रीथ ले लेते हैं। इस वक्त वोकल कॉर्ड एब्रप्टली क्लोज हो जाते हैं और निकलती है वो फनी साउंड हिक। सो हिकअप ज्यादातर होती है ओवर ईटिंग से एंड फिजी ड्रिंक से या स्ट्रेस की वजह से, लेकिन ज्यादा सीरियस नहीं होती है। नॉर्मली कुछ मिनट में अपने आप ठीक हो जाती है। सो नेक्स्ट टाइम जब आपकी हिचकी आए तो याद रखना ये है आपके डायाफ्राम का मैजिक ट्रिक।